टाइपिंग टेस्ट पास करने का आसान तरीका आज मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप टाइपिंग टेस्ट देना चाहते हैं या आपका टाइपिंग टेस्ट है या आपने डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जॉब अप्लाई करनी है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और दूसरों के साथ भी मस्ट शेयर करें। कंप्लीट इसमें डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, किस तरह हम लोग जो है वो टाइपिंग टेस्ट पास कर सकते हैं, किस तरह हम लोग अपनी स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं और कौन सी ऐसी गलतियां हम लोग करते हैं जिसकी वजह से टाइपिंग टेस्ट जो है वो फेल हो जाता है और कौन सा सॉफ्टवेयर जो है वो टाइपिंग टेस्ट के लिए दिया जाता है। तमाम डिटेल्स शेयर करूंगी, लेकिन इससे पहले जो है वो चैनल सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इस तरह की वीडियोस जो हैं वो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे शेयर करती रहती हूँ जो बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होती हैं। तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि जितनी भी वीडियोस इस तरह की आए आप तक जो है वो उनका नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो सबसे पहले हम लोग बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि टाइपिंग सॉफ्टवेयर जो है वो कौन सा यूज़ होता है। जब भी हम लोग टेस्ट देने जाएँ तो ज़्यादातर जो है वो टाइपिंग सॉफ्टवेयर जो यूज़ होता है, जो आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए सॉफ्टवेयर दिया जाता है वो टाइपिंग मास्टर होता है। कुछ इस तरह से जो है वो ये टाइपिंग मास्टर जो है वो होता है। अब ये डिफरेंट वर्जन हो सकते हैं, उनके कुछ थोड़े बहुत सी चेंजिंग हो सकती हैं। जैसे अब यहाँ पे आप लोगों को ब्लू शो हो रहा है तो वो वहाँ पे आपको ग्रीन शो हो रहा होता है, या कुछ थोड़ी बहुत इसमें चेंजेस आप लोगों को जो है वो इसमें हो सकता है कि नजर आए। ये टाइपिंग सॉफ्टवेयर जो है ऑनलाइन आपको मिल सकता है, आप लोग इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं और घर में प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है वो एक सॉफ्टवेयर होता है, आपको दिया जाता है टाइपिंग टेस्ट के लिए। जब भी आप टाइपिंग टेस्ट ये देने जाएं, यहाँ पे पूरा नेम जो है वो यहाँ पे एंटर करवाया जाता है ताकि जो भी टेस्ट दे रहा हो उसका एक प्रॉपर नेम यहाँ पे शो हो कि आया किसका टेस्ट है और कौन दे रहा है और क्या उसकी स्पीड है। अपना नेम एंटर करते हैं तो इस तरह से आपके पास जो है नेक्स्ट फेस आ जाता है। तो राइट साइड पे देखिए आपके पास काफी सारे ऑप्शन हैं, जिसमें से एक ऑप्शन टाइपिंग टेस्ट का है। आप टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट फेस जो है इस तरह से जो है वो टैब ओपन हो जाएगा, आपके पास फेस इंटरफेस शो हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफी सारे ऑप्शंस हैं। ऊपर आप लोग देखिए काफी सारे जो है ये दिए हुए हैं, ये पैराग्राफ दिए हुए हैं जिसमें से आपको सेलेक्ट करवाते हैं कि ये पैराग्राफ को सेम टू सेम जो है वो टाइप करना है। उसके बाद नीचे आप देखें तो यहाँ पे जो है वो टाइमर दिया हुआ है जिसको आपको सेट करवाया जाता है 2 मिनट्स, 3 मिनट, 5 मिनट्स, 10 मिनट्स, और उस टाइम के अकॉर्डिंग जो है आपने वो टाइप करना होता है और वो सेलेक्ट करवा के आपका टेस्ट जो है वो स्टार्ट कर दिया जाता है। तो ये सिंपल टाइपिंग सॉफ्टवेयर दिया जाता है जिसपे आपने इस तरह से सेटिंग करके अपना टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट करना होता है। अब इसमें मैं आप लोगों को बताती हूँ कि किस तरह जो है वो टाइपिंग स्पीड इंक्रीज की जाती है और कौन सी जो है वो हम लोग गलतियां करते हैं जिसकी वजह से हमारी टाइपिंग स्पीड नहीं अच्छी आती या हम लोग टाइपिंग टेस्ट में फेल हो जाते हैं। तो सबसे पहले देखें, अब ये एक पैराग्राफ जो है वो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। जिस तरह वो भी आपसे जो है वो रैंडमली कोई भी टाइपिंग टेस्ट के लिए पैराग्राफ जो है वो सिलेक्ट करवा सकते हैं। इस तरह आपने क्या करना है, एक पैराग्राफ सिलेक्ट कर लेना है और फिर आपने टाइप करना शुरू कर देना है। अब फॉर एग्जांपल ये मैंने एक रैंडमली सिलेक्ट किया और मैं टाइप जो है वो कर रही हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले जो मिस्टेक देखें, अब मैंने ये टाइप किया, अब यहाँ पे मैं क्या मिस्टेक कर रही हूँ, मेरे से अगर कोई भी टाइपिंग में मिस्टेक हो रही है मैं वहाँ पे रुक रही हूँ और फिर मैं उसको जो है वो बैक स्पेस से काट रही हूँ वर्ड को और मैं उस पर क्या कर रही हूँ, अपना टाइम वेस्ट कर रही हूँ। साथ में आप राइट साइड पे देखें तो टाइमर जो है वो चल रहा है। इससे क्या हो रहा है, एक तो मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है और इससे देख रही हूँ कि टाइम कम हो रहा है, दूसरा ये देख रही हूँ कि वर्ड गलत टाइप हो रहा है। तो इससे क्या होगा कि मैं और डिमोटिवेट होंगी, डिसहार्ट होंगी। चाहे आप लोग भी इस तरह कर रहे हो, आप भी इस तरह और डिमोटिवेट होंगे, आप लोग अपना टाइम वेस्ट करोगे और इस तरह क्या होगा कि आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो और कम होगी। तो इस तरह आप लोगों ने जो है वो नहीं करना। जो भी पैराग्राफ होता है आपने स्मूथली जो है वो एंटर करते जाना है, चाहे वो गलत ही क्यों ना टाइप हो, आपने बैक पे नहीं जाना। अब देखिए मैं न्यू पैराग्राफ सेलेक्ट कर रही हूँ, ठीक है। अब जो भी स्मूथली मेरे पास आ रहे हैं वर्ड्स मैं वो टाइप कर रही हूँ और कर रही हूँ। अब इसमें चाहे मुझसे कोई वर्ड रह गया, कोई छोटा टाइप हो गया या गलत टाइप हो गया तो मैं उसको जो है वो इग्नोर कर रही हूँ। मैं बैक स्पेस पे नहीं जा रही और उसको करेक्ट नहीं कर रही और ना ही मैं उस पर अपना टाइम वेस्ट कर रही हूँ। मैं जो है एक फ्लो में जा रही हूँ, जो भी टाइप हो रहा है वो टाइप कर रही हूँ, जो भी टाइम दिया हुआ है उस टाइम के अंदर रहते इस तरह क्या है कि मेरा फोकस जो है वो पैराग्राफ टाइपिंग पे है। अगर थोड़ी बहुत गलतियां हो भी जाएं तो इट्स ओके, क्योंकि टेस्ट में जो है वो आपकी टाइपिंग स्पीड देखी जाती है, ज्यादातर एक्यूरेसी बहुत कम देखी जाती है। लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि एक्यूरेसी जो है वो आपकी बिल्कुल जीरो हो जाए, 30 और 40 और 50 इस तरह नहीं। 70% तक तो कम से कम आप लोग की एक्यूरेसी हो ही, 65-70%, ठीक है। तो जिस तरह आप देखिए मैं फ्लो में टाइप कर रही हूँ तो इससे मेरा जो है वो ध्यान जो है अपना पूरा टाइपिंग टेस्ट पे है। अब ये मेरा टाइपिंग टेस्ट हो गया। अब मैंने क्या किया, कंप्लीट हो गया, टाइमर भी पूरा हो गया और मैंने क्या किया, यहाँ पे स्टॉप कर दिया। अब स्टॉप किया तो यहाँ पे आप लोग देखें मैंने 2 मिनट का टाइमर था। ग्रॉस स्पीड जो है वो मेरी 48 वर्ड पर मिनट आई थी और एक्यूरेसी जो है वो 78
38% आई है और नेट स्पीड जो है वो 38 वर्ड पर मिनट आई है। ज्यादातर जो टेस्ट में चीज देखी जाती है वो आपकी स्पीड देखी जाती है कि एक्यूरेसी पे कम ही वो ध्यान देते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपकी एक्यूरेसी बिल्कुल ही जो है नीचे आए। लेकिन अगर स्पीड इंक्रीज करना चाहते हैं तो फिर आपने टाइम नहीं वेस्ट करना वर्ड करेक्शन पे या बैक स्पेस में। इससे आपकी स्पीड जो है वो अच्छी आएगी और टाइपिंग टेस्ट जो है वो इजीली आप लोगों का पास हो जाएगा। तो सिंपल जैसा ये तरीका था टाइपिंग टेस्ट पास करने का। अब इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स देती हूँ टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड जो आपकी मजीद हेल्प कर सकता है। तो जिस दिन भी आपका जो है वो टाइपिंग टेस्ट होगा, आप टाइपिंग टेस्ट देने के लिए वहाँ टाइम से पहले जाए और वहाँ पे आप जो है वो कीबोर्ड चेक कर लें, क्योंकि मोस्टली जो कीबोर्ड्स होते हैं वो जाम हुए हुए होते हैं, उनकी कीज प्रॉपर वर्क ही नहीं कर रही होती, वो प्रेस नहीं हो रही होती, या उनमें से कई कीज ऐसी होती हैं जैसे स्पेस हो गया उनका या बाकी कुछ वर्ड्स हो गए वो वर्क ही नहीं करते, टाइप ही नहीं होते। तो तमाम कीबोर्ड्स जो है वो चेक कर ले जो आपको इजी लग रहा हो, कंफर्टेबल लग रहा हो या इजीली उनकी कीज प्रेस हो रही हो, आप वो कीबोर्ड सेलेक्ट कर ले। या कोई कीबोर्ड में इशू आ रहा है तो आप वहाँ पे जो भी एग्जामिनर है उनको आप बताएं, ताकि आप टेस्ट में कंफर्टेबल हो, आपकी स्पीड ठीक रहे और इजीली कीज जो है वो प्रेस हो जाए। तो बाकी टाइपिंग टेस्ट इतना मुश्किल नहीं होता है, प्रैक्टिस होती है। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट जरूर करें, दूसरों के साथ भी शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें और कमेंट जरूर करें।